आज है हम लोग के पास यामाहा का PSR-i510, जिसमें बहुत सा इसमें 40 इंडियन वॉइसेस है और 60 इंडियन स्टाइल सॉन्ग्स है और बहुत सारा अलग इंस्ट्रूमेंट का आवाज़ है और सबसे प्रोफेशनल टाइप इसमें रियाज फंक्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो दिखाया है कि इसमें बहुत ज़्यादा इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में दिया है, जिसमें इसमें 887 वॉइसेस 32 स्टाइल और बाकी सब चीज़ दिया हुआ है और रियाज फंक्शन तो बता ही दिए है। तो अब खोलते हैं, अनबॉक्स करते हैं इसे और देखते हैं कि अंदर क्या है। ये इसके साथ में एक्सेसरीज, यहाँ पे ये नोट स्टैंड है, यहाँ लगेगा और इसके साथ यूज़र मैनुअल और कुछ स्टिकर्स मिला है और बाकी फिर डब्बा में यहाँ अडेप्टर मिलता है जो कि 12 वोल्ट का अडेप्टर है। इसको स्टार्ट करके दिखा देते हैं, करते हैं इसको ऑन। तो ये हो चुका है यहाँ पे स्टार्ट और इस डिफ़ॉल्ट हारमोनियम पे लग रहता है। तो यहाँ पे ये 1 बटन से आप पियानो में फर्स्ट चेंज कर सकते हैं। अब ये पियानो में लग चुका है और यहाँ पे कुछ पहले से साउंड सेव रहता है। यहाँ पे आप अपना साउंड रख सकते हैं और ये दोनों व्हील से वॉइस और सारा स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि एक स्टाइल है।